Going green is necessary, and electric vehicle is one of the major keys to it, says Elon Musk. Delhi announced a new EV policies and proposes the incentives up to ₹1,50,000 for electric vehicles. According to a survey, 40 million of Indians consider electric car as their next car. Anand Mahindra thinks that Delhi is the rightful the cradle of India's EV revolution. But iske piche ki actual reality kya hai? And where does India stand in this current electric vehicle era? So aaj is video mein hum aapko batayenge why is it important to switch to an electrical ecosystem. And now let's find out what is behind this e-billion dollar industry. So first of all, electricity pe switch karna itna important kyun hai? As we all know, fossil fuels are a non-renewable resource. That means ye cheez na earth pe limited hai. And jaise jaise hum ise use kar rahe na, waise waise wo khatam ho jayega. And one day it will go extinct. So we need a reliable source which is electricity. And इस काम पे हमारे बहुत सारे startups and business already काम शुरू कर चुके हैं. Recently हमारी दिल्ली government ने एक new EV policy announce की है, जिसमें 200 तक charging stations install किए जाएंगे. इसके और भी ज्यादा benefits हैं, लेकिन हम वो आपको video के end तक बताएंगे. So watch it till the end. And most importantly, ये policy इसलिए भी helpful है, because ये हमारे new Indian startup, Indian companies as well as foreign companies इन सब को attract करेंगे. कैसे? जैसे हमारे पेट्रोल कार को हर लोकैलिटी में एक गैस स्टेशन की जरूरत पड़ती है, वैसे एक प्योर इलेक्ट्रिक कार को हर लोकैलिटी में एक चार्जिंग स्टेशन की जरूरत पड़ती है. एंड किसी भी कंपनी के लिए हर लोकैलिटी में थ्रू आउट द इंडिया चार्जिंग स्टेशन प्लेस करना फाइनेंशियली एक बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है. सो जैसे हमारे दिल्ली गवर्नमेंट ने चार्जिंग स्टेशन इंस्टॉल करने के लिए एक पॉलिसी अनाउंस की, अगर वैसे ही हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट ने थ्रू आउट आवर कंट्री वो चार्जिंग स्टेशन अगर इंस्टॉल करने में हेल्प कर दी, तो इट वुड बी मोर इजियर फॉर आवर इंडियन स्टार्टअप एंड कंपनी टू इंट्रोड्यूस अ प्योर इलेक्ट्रिक व्हीकल इन इंडिया. यहाँ तक कि इलॉन मस्क ने अपने टेस्ला मॉडल 3 के साथ इंडिया में आने का प्लान किया, बट ड्यू टू सम गवर्नमेंट पॉलिसीज स्पेशली चार्जिंग स्टेशंस एंड हमारे सुपर स्मूथ रोड्स की वजह से टेस्ला इंडिया में नहीं आ पाए. बट विद द इंप्रूविंग कंडीशन मस्क स्टिल प्लानिंग टू एंटर द इंडियन मार्केट, व्हिच मींस India is one of the top growing countries in the world according to the electrical vehicle. It has doubled the number of sales in electrical two-wheelers and tripled the number of sales in electrical three-wheelers in past years. In fact, aapko already India mein kuch electrical vehicles dekhne mil jayenge. And the very first electric vehicle in India is Mahindra Verito, jo ki 140 kilometers tak ki range chal sakti hai on a single charge. And one of the most important reasons to switch to electric is hum fuel produce nahi karte. India almost 83% of its crude oil Gulf countries se import karta hai, which cost India around $90 to $100 billion. And fun fact, we only spend $14 billion on education, which is the whole point of Make in India. Humne ispe already video bana chuki hai ki how to boycott the Chinese product and help our Indian businesses to grow, jo aapko I button pe zarur mil jayega. Right now electrical vehicles bahut hi zyada expensive ho chuki hai, jo ek middle class person afford nahi kar sakta. तो हमारे कुछ स्टार्टअप है जो इस टेक्नोलॉजी पे काम कर चुके हैं, एंड देयर मेन मोटिव इज टू कन्वर्ट लिथियम आयन बैटरी टू ग्रेफीन. इफ यू डोंट नो, ग्रेफीन इज अ मॉडर्न टेक्नोलॉजी व्हिच विल बी रिप्लेसिंग द लिथियम आयन बैटरी इन अपकमिंग इयर्स, बिकॉज़ ग्रेफीन कैन रिटेन बैटरी फॉर लॉन्गर टाइम, मतलब लॉन्ग बैटरी लाइफ. इट हैज 5 टाइम्स मोर एनर्जी डेंसिटी देन लिथियम आयन बैटरी, इसका मतलब आपकी बैटरी जल्दी खराब नहीं. एंड सबसे इंपॉर्टेंट, इट हैज हाई पावर कैपेसिटी. फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आपने ग्रेफीन बैटरी अपने फोन में डाले तो आपको फोन को फुल चार्ज कर सकता है विद इन 10 to 15 मिनट्स. रिसेंटली ना दिल्ली गवर्नमेंट ने एक न्यू इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी निकाली, द ईवी पॉलिसी 2020, विच विल प्रमोट द यूज ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इन इंडिया. द SMEV एक रेगुलेटरी बॉडी है इंडिया की फॉर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, जिन्होंने ये स्टेट किया है कि दैट दिस पॉलिसी विल प्रोवाइड मोर पुश टू द ईवी आर्किटेक्चर देन द करंट फेम 2 स्कीम बाय द सेंटर. वी गेट आवर मेजर इलेक्ट्रिसिटी बाय बर्निंग कोल, जो हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत ही ज्यादा हार्मफुल है. सो हमारी गवर्नमेंट को एक क्लीन सोर्स ढूंढना चाहिए टू प्रोड्यूस मोर इलेक्ट्रिसिटी लाइक वाटर टर्बाइंस, विंड मिल एंड सोलर एनर्जी. दिस विल डेफिनेटली हेल्प आवर कंट्री टू प्रोड्यूस मोर इलेक्ट्रिसिटी इन अ एफिशिएंट वे. सो एज अ कंज्यूमर वी हैव टू चेंज आवर माइंड, बिकॉज़ द वर्ल्ड आउटसाइड इंडिया इज चेंजिंग रैपिडली, व्हिच गिव्स अस कंपटीशन. एन इलेक्ट्रिक व्हीकल इज द नेक्स्ट बिग थिंग व्हिच कैन चेंज अ कंट्री इन अ पॉजिटिव मैनर. सो चेंज इज नेसेसरी, एंड दीस आर सम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स दैट यू कैन बाय राइट नाउ.
बट उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। एंड हियर आर सम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स दैट यू कैन बाय इन इंडियन मार्केट।